मास्टर हियर। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Redmi Note 7 जो इस Amazon डब्बे में है। राइट, तो हम इसे अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो ये है Amazon डब्बा और इसे ओपन करते ही हमें और एक डब्बा मिलेगा कंपनी का फ़ोन का। राइट, ये है वो Redmi Note 7। तो हमारा फ़ोन कुछ इस तरह से दिखेगा, इस तरह से, और वही कलर का होगा हमारा ब्लू फ़ोन। तो हमें पहले ओह वाह, अच्छी है फ़ोन, नाइस यार, एकदम फैंटास्टिक, नाइस। तो इसे स्विच ऑफ हो गए तो इंस्ट्रक्शंस और बाद में रखेंगे। और इसे ये केबल और ये चार्जर, यार ये चार्जर। और इस डब्बे में क्या है देखा नहीं मैंने। ओह, बैक कवर जैसा लग रहा है यार। ओ या राइट, तो ये पक्का इनबिल्ट होगा ना, तो इसका आई थिंक क्या, हाँ ओके, नाइस। तो ये है पिन जिससे अपन सिम और मेमोरी कार्ड रख सकते हैं ओपन करके। तो ये हमारा फ़ोन, इसे ऑन करते हैं, स्विच ऑन। नाइस, रेडमी बाय Xiaomi। अरे यार बहुत टाइम ले रहा है यार, जल्दी जल्दी यार, टाइम वेस्ट हो रहा है। राइट, ये अनबॉक्सिंग हो चुका है, सर ओपन हो चुका है। बैटरी लो क्या, और ये हमारा फ़ोन जो एकदम ऑसम है। और क्या ओपन हो गया, अरे यार, ओके, ओह नाइस, स्मूथ कंट्रोल। और कैमरे की क्वालिटी वाह, एकदम सुपर्ब। और इसे यहाँ रख देते हैं। और हमारा पिन, तो ये है हमारा पिन, और हम इसे खोलेंगे इस तरफ से। राइट, इसके अंदर आ रहा, हाँ, बस इसे प्रेस कर दिया हमने, बस प्रेस कर दिया। अरे यार नहीं आ रहा क्यों, हाँ आ गया। तो हम इसे डालेंगे, ये दोनों में डालेंगे हम मेमो, तो गो। तो ये है हमारा सिम, और इसे हम लगाएंगे इधर लाइक दिस। अरे यार कैसे लगाते हैं, ओके लाइक दिस, उल्टा पुल्टा, यार कैसे, इधर से, हाँ। तो ये है, लगा दिया। इसमें मेमोरी कार्ड आएगा, मेरे पास अब मेमोरी कार्ड नहीं है इसलिए मैं नहीं लगा रहा। नाइस, और ये हो गया। इसे बाहर निकालते हैं। ये है फ़ोन, कॉन्टैक्ट्स, नाइस, ओके, माय रिमोट, ओके। तो हम इसे रिमोट भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो ओके, कनेक्ट हो चुका है हमारा फ़ोन को ये सिम। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना हमारे चैनल एपीके मास्टर को। और एपीके मास्टर आउट।